दोस्तों आज से भारतीय टीम का वर्ल्ड कप में इम्तिहान शुरू हो रहा है और पहले मैच में साउथ अफ्रीका के खिलाफ टीम इंडिया आज मैदान में उतरेगी। आज के मैच में कौन जीतेगा, कैसा रहेगा किसका प्रदर्शन और किससे होगी उम्मीदें, ये हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं। और बारिश का कैसा रहेगा इफेक्ट हम भी ये भी आपको बताएंगे। साथ ही आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि किसका बल्ला भारी है और कौन सा खिलाड़ी सबसे बेहतरीन प्रदर्शन आज कर सकता है, धोनी या कोहली। हमें कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें। हम आपको बता रहे हैं कि आज के मैच में सबसे पहला पॉइंट जो होगा वो बारिश का होगा। बारिश की आज के मैच में उम्मीदें लगाई जा रही हैं और इस मैच से भारतीय टीम को काफ़ी उम्मीदें होंगी, क्योंकि साउथ अफ्रीका खराब फॉर्म में जूझ रहा है और उनके आमला और स्टेन पर सवाल उठ रहे हैं कि आज के मैच में खेलेंगे या नहीं। अगर ऐसा होता है तो भारतीय टीम को बेनिफिट होगा। वहीं साउथ अफ्रीका अपने पिछले 2 मैच हार कर वैसे ही दबाव में है और टीम इंडिया इस दबाव को भुनाना चाहेगी। और बात करें भारतीय टीम के खिलाड़ियों की जिन पर आज नज़र रहेगी तो महेंद्र सिंह धोनी, विराट कोहली और बॉलिंग में जसप्रीत बुमराह पर टीम इंडिया की तरफ से नज़र रह सकती है। वहीं बात करें पूरे वर्ल्ड कप की, अब तक के वर्ल्ड कप में भारत और साउथ अफ्रीका 4 बार आमने सामने हुए हैं, लेकिन इन 4 बार मैचों में भारतीय टीम का पलड़ा काफ़ी कम है और साउथ अफ्रीका का काफ़ी ज़्यादा। 4 मैचों में साउथ अफ्रीका ने टीम इंडिया को 3 बार हराया है और 1 बार भारतीय टीम ने हराया है। इस लिहाज से कहें तो साउथ अफ्रीका वर्ल्ड कप में हमेशा भारत पर भारी पड़ी है। ओवरऑल मैचों में भी जो कि 83 मैच हुए हैं उसमें से भारतीय टीम ने 35 मैच जीते हैं और बाकी मैच साउथ अफ्रीका ने जीते हैं। 3 मैच का कोई नतीजा नहीं निकला। आज के मैच में भारतीय टीम की फॉर्म को देखते हुए भारतीय टीम का बल्ला भारी नजर आ रहा है, लेकिन साउथ अफ्रीका को कमतर आंकना टीम इंडिया के लिए भारी पड़ सकता है। आपके हिसाब से कौन सी प्लेइंग 11 टीम में खेलेगी वो हमें कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, जिस प्रकार से महेंद्र सिंह धोनी ने प्रैक्टिस मैच में शतक जड़ा, अगर उसी प्रकार से आप भी चाहते हैं कि महेंद्र सिंह धोनी पहले मैच में भी प्रदर्शन करें तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।